बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं आपको दिखा रहा हूँ सिंगर 6280 मॉडल मशीन है फिट लाइन। तो इसका चलाने का तरीका आपको मैं बता रहा हूँ। सबसे पहले इसको डॉक्टर के साथ लगाना है, अटैच करना है। ठीक है जी। तो फंक्शन में आपको बता देता हूँ। ये इसका टेंशन नीचे और ऊपर वाला धागा सेट करने के लिए ये बटन लगा हुआ है। नीचे का बखिया अगर ख़राब आ रहा हो इसको थोड़ा सा कस लें। अगर ऊपर वाला ख़राब आ रहा हो तो इसको थोड़ा सा लूज़ कर लें। ये ऑटो है, ऑटो पे आप रख लें। ठीक है जी। तो स्टार्ट लें आप इसको। पहले ये बता दूँ, ये स्पीड कम ज़्यादा करने के लिए है। और ये जो बटन है इसका टांका छोटा बड़ा करने के लिए है। ये इसके साथ डिज़ाइन इसके चेंज होंगे। सिंपल सिलाई करनी है, कोई डिज़ाइन करना है तो ये इसको मूव करें आप। सबसे पहले हम सिंपल सिलाई करते हैं। यहाँ से ये स्टार्ट होगी। तो बड़ी अच्छी चीज़ है, जापानी है, बेहतरीन है। बटन से ही ऑन होगी, बटन से ही ऑफ़ होगी। ठीक है जी। इससे टांका बड़ा छोटा आप कर सकते हैं। ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़।